तो हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो आज के गाइस व्लॉग में क्या है, तो रात के बज रहे हैं 12:30। तो गाइस बात यह है, मुस्कान प्रेग्नेंट है, आपको तो पता ही है, और 9th मंथ उसका चल रहा है। तो गाइस आज मेरा बेबी मुस्कान के पेट में रहते पे भी हिचकी ले रहा है, और इतनी तेज तेज की हिचकी ले रहा है, तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा गाइस। दिखाओ दिखाओ दिखाओ। दिखाओ। तो गाइस इस पार्ट में भी पूरा उठ रहा था बेबी। देखो तो बार बार। तो गाइस ध्यान से देखो आप। बार बार ले रहे हैं। देखो फिर ली इधर ही ले रहा है। बार बार इधर ही ले रहा है। तो गाइस इधर ही ले रहा है हिचकी। इधर देखो देखो, फिर ली। मेरी उंगली वाइब्रेट हुई, देखो फिर से ली। वैसे पूरा पूरा हाथ। अभी मैं आपको सुनाता हूँ थोड़ा सा। फिर ली। तो गाइस आप देख रहे हो, आवाज़ भी आ रही है, अच्छी खासी आवाज़ आ रही है। तो मुस्कान की डिलीवरी में गाइस बच रहे हैं सिर्फ 7 दिन। 17 तारीख को मुस्कान को एडमिट कर लेंगे। अगर उससे पहले भी कोई प्रॉब्लम हुई तो मुस्कान को हॉस्पिटल जाना पड़ेगा गाइस। है मुस्कान, जाना पड़ेगा ना। तो गाइस मैंने मुस्कान के खाने पीने का सारा इंतज़ाम कर रखा है, और मुस्कान ने वो बैग भी पूरा तैयार कर रखा है, पूरा स्टोरेज तैयार कर रखी है बेबी का हर चीज़। गाइस अब हमें सिर्फ 7 दिन का लास्ट वेट है। 7 दिन बाद फिर हमारा बेबी हमारे हाथ में होगा। है बेबी, है ना। तुम पापा बन जाओगे। पता है कितनी बड़ी खुशी है मेरे लिए गाइस, बहुत बड़ी खुशी है मेरे लिए, बहुत बड़ी। है मुस्कान, नहीं है खुशी? बताओ। बन जाओगे तुम। है। छोटे तो से गाइस बच्चे मेरी की। लाइफ एकदम से चेंज हो जाएगी, एकदम से चेंज। और मुस्कान की भी। है मुस्कान, फिर हम फिर तुम उसे दूध पीने के बाद डकार दिलाया करोगे। तो उसके गाइस फिर डायपर मैं उसे चेंज लेके करोगे। इधर उधर टहले करूँगा। इतना छोटा सा मुंह होगा उसका, है, छोटा सा सर होगा डायपर उसका, चेंज करोगे। छोटा सा होगा। है बाबू, डायपर है, डायपर चेंज करोगे। सब कुछ करूँगा बाबू। देख लो गाइस, तो ये टमी है, सारा बेबी है, ये मुस्कान का बेबी है। तो गाइस अब ये मुस्कान के स्ट्रेच मार्क्स जितने भी आए ना, इसके लिए गोली का तेल लगा रही है। अभी धीरे धीरे जैसा भी है उसको रिकवर कर लेंगे। बेबी की डिलीवरी के होने के बाद काफ़ी मुस्कान फिट होएगी फिर। है बाबू, जिम जाऊंगी। जिम जाओगी? अच्छे से जाओगी जिम? जिम जाएगी मेरे साथ। देखो तो फिर मारो। अभी भी गाइस तो यहाँ कंफर्म है, ये देखो। देखो फिर मारो। फिर मारो। एक ही जगह पे हो रहा है ना, दुख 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 दुख। पूरा नहीं उठता जैसे पूरा हाथ पैर चलाता है वो। इधर हिचकी ले रहा है ना वो। अच्छा, ये अभी उसका हिचकी ले, सीने वाला पार्ट है इधर। इधर। हाँ। तो गाइस